अच्छा चलो अभी इसे देखकर बताओ ये क्या हो सकता है। आप में से 99% लोग हेलमेट या फिर मास्क जैसे चीजों के बारे में ही बोलेंगे, लेकिन लेकिन जनाब ये तो कप है। ओह वाह, है ना मजेदार मैजिक। आयरन मैन के फैंस के लिए ये आयरन मैन कप एक शानदार और जानदार प्रोडक्ट हो सकता है जिसे आप किसी को भी गिफ्ट दे सकते हैं। वैसे यार सच बताऊं तो मैं तो किसी को नहीं दूं, देना भी कौन चाहेगा इस बेहद खूबसूरत आयरन मैन के कप को। वैसे क्या आपके पास है किसी सुपर हीरो का कप? तो कमेंट में जरूर बताना। बहरहाल इसे खरीदने के लिए आपको 1500 से 2000 रुपए खर्च करने पड़ेंगे। ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलता है अगली वीडियो में।